बहुत दिनों बाद आज प्रॉपर्ली शुरू किया अपना क्लाउड किचन। दरअसल होली के बाद से मैंने अपने क्लाउड किचन को प्रॉपर्ली नहीं चलाया था। उसके बाद मैं चला गया था उदयपुर घूमने के लिए। कल वापस आया और अपने क्लाउड किचन को शुरू किया और शुरू करते ही हमें ऑर्डर आना शुरू हो जाते हैं, जिसमें हमारा पहला ऑर्डर होता है चीज़ ग्रिल सैंडविच का। इस ऑर्डर को कंप्लीट करता हूँ और राइडर को हैंड ओवर करता हूँ। इतने में ही हमें आ जाता है 2 वेज स्टीम मोमोज का ऑर्डर। इस ऑर्डर को भी मैं कंप्लीट करके राइडर को हैंड ओवर करता हूँ। इसी तरीके से दिन भर एक दो ऑर्डर का काम लगा रहता है। रात को क्लाउड किचन बंद करने से पहले ही मुझे आ जाता है 2 पनीर पिज्जा का ऑर्डर। ये हमारा एक ऑफलाइन ऑर्डर होता है, तो इसे मैं प्रिपेयर करता हूँ और इसकी डिलीवरी करने के लिए मैं खुद ही पहुंच जाता हूँ। इसी तरह से दिन भर की एक अच्छी सेल के साथ मैं आज अपने क्लाउड किचन को क्लोज करता हूँ।